गाइस सामने खड़ी है अपने यामा R15 V3, एक में लगा हुआ है आफ्टर मार्केट एग्जॉस्ट और एक में लगा हुआ है स्टॉक। दोनों की आज हम साउंड सुनने वाले हैं, कैसी साउंड आ रही है दोनों की। एक बार भाई आओ अमन भाई, सबसे पहले आफ्टर मार्केट वाला सुनाते हैं आपको। बस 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 बंद कर दो। अब आओ स्टॉक वाला पे चेक करा दो एक बार, स्टॉक वाले की साउंड कैसी है। काफ़ी बेसी है भाई, बहुत बढ़िया लगता है सुनने में। अब इसकी सुनते हैं एक बार स्टॉक वाले की। ये पता कैसी लग रही है उसके सामने, जैसे कुछ है ही नहीं। तो बता देना आपको शॉर्ट वीडियो कैसी